हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। माय नेम इज भुवन, यू आर वाचिंग वंसल व्लॉग्स। तो गाइस, आज मैं करने वाला हूं मम्मी के ऊपर प्रैंक, स्नीजिंग प्रैंक होने वाला है। तो गाइस, बिना देरी करते हुए बस शुरू करते हैं। मम्मी आने वाली है, अभी कुछ भी खाएंगे पिएंगे, इनके ऊपर ना मैं स्नीज करूंगा। और मेरे पास ना एक बॉटल है, देखो ये एक स्प्रे बॉटल है मेरे पास। तो इससे ऐसे स्प्रे हो जाता है, जब भी छीकेंगे ये वाला स्प्रे कर देंगे। तो देखते हैं मम्मी का क्या रिएक्शन रहता है, बड़ा मजा आएगा वीडियो के अंदर। तो अब बस बिना देरी के ना स्टार्ट करते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बस बैठ जाते हैं और आज पूरा दिन जब तक भी मन करे तब तक इनके ऊपर स्नीज करेंगे, जब तक ये इरिटेट नहीं हो जाती। A few moments later. और भाई, क्या हाल है तुम्हारे? आलू अच्छा खाएगा? क्या चीज है? बैगन। आलू का अच्छा हाँ पे खाओ। नहीं, अभी खाएं, आलू का लच्छा खाएं, सब कुछ खाएं। खा लेना जरा सा। मुझे ठीक लग रही बढ़िया। है? लग रहा है? ऐसा लगता है कि जैसे कितना बड़ा बड़ा सा। बड़ा हो रहा हूँ हाँ, ऐसे करने का, बड़ा हो रहा हूँ। लगता है। थोड़ी सी तबीयत डाउन सी लग रही है। क्या हुआ है? थोड़ा ऐसे अजीब सा लग रहा है, जब बुखार बुखार सा होता है ना अंदर से। तो दवाई नहीं रखी? खा लियो, पहले कुछ खा पी ले। मेरे ख्याल से इसके अंदर होगी दवाई। लेकर एक खा लियो। देना जरा। हरारत है, सब कुछ हो रहा है। हमको ये वाला कैप्सूल खा दो। अरे पागल है क्या? पागल है क्या? देखियो मेरे ऊपर ही चीख रहा है। बहुत खराब तक मैं खा भी नहीं उधर यार। अरे, क्या कर रहा है? बेली कोई? अरे यार मेरे में तहजीब नहीं है क्या? यार ले कैप्सूल खा। बगल में आके और चढ़ गया, वहां बैठ जा ना साइड में। चीनी तो आ रही है। एक तरीके के मतलब हमारे ऊपर ही चीख रहा, हम खा रहे हैं पी रहे हैं। नाक से पहले हो जावा। पानी का है, वहां से ले ले। पानी ले लो। हिम्मत नहीं हो रही, मैं बदलना ऐसा टूट सा रहा है कि बस लेट जाओ। झूठ बोल रहा है। लेकर क्या रुक जा। देखिए क्या हो गया? सगा लड़का है तुम्हारा। बात सगे सौतेले की नहीं है यार। छीको तो नहीं, मतलब ना हमारे ऊपर ही छीक रहे। पानी ले। खोल दो यार बॉटल। ऐसी हिम्मत ही नहीं हो रही। ले। क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से। बहुत अच्छी वीडियो बनाई है, सही जिसे को ना बहुत गुड हो गया जी। मौसम खराब है भैया, ये याद रखना तुम। याद ना, मौसम खराब है ये। बदलता हुआ मौसम हमेशा याद रखना कि तकलीफ देता ही देता है आपको। देखिए इसके अंदर तूने छीका, इसके अंदर तो नहीं लिया। ऐसे क्या उसमें छाटू? इतनी तेज थोड़ी आई होगी छींक। बताओ तो भी पूरे हाथ मेरे ऐसे हो गए कि जैसे कोई मेरे ऊपर ही थूक रहा हो। आपने धोए नहीं फिर? धोके तो आई हूँ तो नहीं। चाय पी ले, काम करा था कब। सोच तो रहा हूँ। उधर हो, पीछे हो जी, पीछे हो जा।
देखना उधर वो कार्ड होल्डर पड़ा है मेरा, और उधर मिलेगा नहीं शायद। पापा का फोन बहुत ज्यादा ना आज ऐसा तो फील हो रहा है कि बस जुकाम इतना ज्यादा हो गया है। आराम पड़ेगा, अभी दवाई खाई है तुमने, है ना? पड़ जाएगा आराम। मजा। मम्मी देख छींका है तो दूर रही हो, मेरे को ना छींकी हो। अरे मेरा ना वो गद्दा थोड़ा गुदगुदा था ना, उसमें बैठने की हिम्मत नहीं है, तो थोड़ा सा ऐसा मन रहा है जैसे स्टूल पे बैठ जाओ ऐसे। कोई सेंस है इस बात की? अगर आप तुझे छींका है ना, दूर रही हो, मार दूंगी तो थप्पड़ दे को। नहीं यार चीख क्यों आई मेरे को? क्या कर रहा है तू यार? बंदे को चीख आती है तो 5 मिनट पहले बोलता है, ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। देखता है 5 मिनट पहले क्या? 5 मिनट पहले, 1 सेकंड पहले तो उसे पता लग जाता है। नो क्या कर रहा है? हटा इसको अपनी गाली, पता नहीं इसमें तो तेरे जम चलेगा होंगे, चीखोगे। अच्छा चाय पी लिया, दिखा। डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। दिखा भी आई हो और आधी कप चाय भी पी ले, मेरा कहना मान ले। ससुरे मैं मार दूंगी तेरे को। क्या कर रहा है यार तू? मैं मार दूंगी तेरे को। पता सारे इन्फेक्शन हमारे ऊपर भी चढ़ जाएंगे। मुंह पे काम का मास्क लगा ले। अरे कोरोना चला गया कब का? कोरोना चला गया नहीं बेटा, समझदारी का परिचय दे। मैं जा रही हूँ रसोई में, जरा वो करिए थोड़ा सा काम, तू छींक ले बैठ करके थोड़े से। मुंह पे मास्क लगा ले, मेरा कहना मान ले। मास्क की जरूरत नहीं है यार, अभी ये ऐसी चीख 2-4-5 चीखों से कोई मास्क लगा लेते हैं क्या? समझ बात को, कहना मान ले। कुछ नहीं होगा। A few moments later. देखो बैठा भी नहीं जा रहा, उठा भी नहीं जा रहा। अभी आराम पड़ा नहीं है आराम गोली से? अरे एकदम से थोड़ी पड़ता है आराम, गोली है कोई, वो थोड़ी है। पड़ जाएगा आराम, थोड़ी देर तो देखो लगती है अभी भी। मम्मी ये कौन कौन से मसाले हैं? अरे इसे क्यों सूंघ रहा है बिबू? ऐसे एकदम महक सी आ रही थी इनकी ना। मसाले यार। अरे यार छीका गई में मेरी क्या गलती है? देख ना दूध भी उगड़ा पड़ा है यार, मसाले उगड़े पड़े हैं, क्या कर रहा है? हाँ मैं तो हो रहा है। क्या है यार, बीबी देख नहीं रहा यार, कमरे में बैठो तो रेस्ट कर जा। कोई नहीं, क्या होता है? तबीयत खराब है किसी को और आप ऐसे कह रही हो यार, बताओ। जब बैठ जा करके, यहाँ सारा सामान समझ बात को, रसोई का मामला है। या एक से दूसरे को इन्फेक्शन होगा, फायदा क्या होगा? अरे बेबी क्या हो गया? जब कह रही हूँ कि बैठ जा थोड़ी देर। बता मेरे को बैठा नहीं जाता एक जगह। बैठा नहीं जाता तो नाच ले, चीखता जा। नाच नाच के छीकूं या चीख चीख के नाचूं? गंदा पागल। मैं एक काम करती, नहा करके तब अब खाना बनाऊंगी। पागल कर दिया तूने मुझे। देखियो मैं नहा करके अब जब रोटी बनाऊंगी, हट जा 1 मिनट। सारे में छीक छीक के देखे सारे कैसे कर दिया तूने, एकदम ही थूक ही थूक। होगी तो है गंदा। जाके इलाज कराओ। दुनिया कह रही है छींक से बचो, है? अरे तुम कह रहे हो कि माँ के ऊपर ही छींकेंगे हम तो। अरे नहीं यार वो वाली बात नहीं है। अरे पूछो पी लो, पहुंच लो इसी से। हैंगी नहीं है हमारे। मैं जा रही हूँ नहाने, समझ में आ गया?
तो गाइस अभी जा रही है मम्मी नहाने, और जब ये नहा के आ जाएंगी ना तब भी इनके ऊपर चीख के यही वाला प्रैंक अभी कंटिन्यू रखेंगे। अभी देखो नहा के आ जाए फिर देखो। 1 hour later. दूर रहिए मुझसे, मैं पूजा करूंगी बैठ करके, ठीक है? अब किसी के हाथ में थोड़ी चीखा बात तो सही है। थोड़ा दूर तो बैठते हैं ना, इतनी तो तहजीब होती है बंदे में। ऐसे तो नहीं होता है। अब दूर रहिए, रुमाल दे दिया है, आराम से बैठ। रुमाल रख के चीखूंगा जब भी चीख आएगी। हाँ रुमाल रख के ही चीखियो। बहुत ज्यादा ही नहा के आई हूँ इसलिए कि मैंने कहा सबको इन्फेक्शन होगा, फायदा नहीं है उससे, है ना? खाना वाना बनेगा। अच्छी है? क्या है यार? क्या बिल्कुल नहीं। बताइए अभी नहा करके आई हूँ फिर कर रहा है। रुको जरा, सबर करो। गलत बात है, अभी भी देखिए जरा। चीची रुमाल रखो प्रॉपर तरीके से हाथ में, समझ में आया? मम्मी बच तो जाऊंगा ना। क्या बोला तूने? मम्मी बच तो जाऊंगा ना। नहीं। कैसी बातें करता है अभी भी? तो लग रहा है मेरी नाक में कुछ चला गया, कुछ डर्ट देख ले पहले तो, नाक को देख ले, क्लीन करके देख ले एक बार, कई बार होता है। अच्छी पागल, बिल्कुल ही पागल है क्या यार? मजा नहीं आता यार, इस तरह से करता है यार। देखियो दर्द को मना कर दिया है यार, एक तरफ चीख ले, एक तरफ चीख ले। रुमाल दिया है किस लिए दिया? देखने के लिए दिया है। स्प्रे वाटर यूज कर रहा ये कर रहा था देखो। अरे कोई चीख थोड़ी है, पानी है, पानी पानी। बता मैं तुम्हारे नहा भी ली इसी चक्कर में। तो गाइस मम्मी के ऊपर प्रैंक हुआ एकदम सक्सेसफुल। मम्मी बताया आपको इरिटेट हो गई थी ना बहुत ज्यादा। और तू बार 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 मेरे को, मुझे अरे पॉकेट में से लगा ये ना, स्प्रे पॉकेट में बॉटल ऐसे देखो, ऐसे मुझे तो अभी डर सा बैठ गया। देखो देखो ऐसे करके अच्छी ऐसे ऐसे कर रहा था। और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि तू अभी भी चीख गई। तो गाइस अगर वीडियो में मजा आया हो ना, थोड़ा सा ही मजा आया हो, तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे बहुत जल्दी एक न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, पेरेंट्स से ध्यान रखें, गुड बाय। तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा, लाइक ठोकी दबा के।